चल वो देखेंगे देखो। आ करो आ करो। मैं तो पूरा दिन बात करूं। है? मैं तो पूरा दिन बात करूं। पूरा दिन ब्रश करती है तो। सांस लो, सांस। अच्छे देख उधर देखो वीडियो, तरफ अच्छा वीडियो बन रहा है ना आपका, है ना? नमस्ते दोस्तों, मैं आपका अपना डॉक्टर कहना गोयल। ये हमारी सिया है जो इंदौर से आई है और सिया को 2-3 दिन से फीवर आ रहा है। तो सिया का कहना है कि मैं अपने डॉक्टर मामा को दिखाना चाहती हूँ, इसलिए आज इंदौर से आई हैं। और सिया को थोड़ा सा हल्का सा कफ कोल्ड है और इसके लिए हमने सिया को दवाई वगैरह लिख दी है। अब दवाई खा के सिया ठीक हो जाएगी। थैंक यू।